सब्सक्राइब का बटन दबाकर फिर बेल आइकॉन को दबाएं और हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाएं। दोस्तों, मौसम आ गया सर्दी का और आज हम बात करेंगे एक ऐसे आयुर्वेदिक कफ सिरप के बारे में जो आपके लिए बहुत ही उपयोगी होगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुक्षरा और आप देख रहे हैं आयुर्वेदिक गुरुजी। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं आयुर्वेदिक कफ सिरप जिसे बनाया है मुल्तानी कंपनी में और उस कफ सिरप का नाम है कूका। जी हाँ, आपने टीवी में इसकी बहुत ऐड देखी होगी। आज मैं आपको बताऊंगा कि इसमें कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स शामिल हैं और ये किस तरह आपके लिए उपयोगी होंगे। दोस्तों, ये कूका सिर्फ मुल्तानी कंपनी ने बनाया है जो कि आयुर्वेद में बहुत ही अच्छी कंपनी मानी जाती है। दोस्तों, ये कफ सिर्फ सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी में दोनों खांसियों में उपयोग किया जा सकता है। दोस्तों, आप जानते हैं इसमें कौन कौन से इंग्रेडिएंट शामिल हैं। सबसे पहला है दोस्तों तुलसी। तुलसी शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता है जो उसे बढ़ाने में हमारी मदद करती है। अगला है दोस्तों वासा। वासा कफ को पतला करके शरीर से बाहर निकालता है। तीसरा है दोस्तों कुलंजन। जिन लोगों को सांस लेने में दिक्कत होती है उनके लिए ये बहुत ही अच्छा होता है। ये सांस लेने की दिक्कत को दूर करता है। अगला है दोस्तों यष्टि मधु यानी कि मुलट्ठी। दोस्तों, हम जानते हैं कि मुलट्ठी गले से संबंधी सभी रोगों के लिए बहुत ही लाभदायक होता है। अगला है दोस्तों पिप्पली। पिप्पली कफ को उत्पन्न होने से रोकता है ताकि आपको बार बार खांसी ना आए। दोस्तों, इन सभी से मिलकर तैयार होता है मुल्तानी का कूका कफ सिरप। दोस्तों, इनके इंग्रेडिएंट्स जो इनमें शामिल किए गए हैं इसमें उन्हें देखकर लगता है कि ये कफ सिरप बहुत ही अच्छा होता है सर्दी खांसी के लिए। इसे बाजार से किसी भी मेडिकल शॉप या आयुर्वेदिक शॉप से आसानी से खरीदा जा सकता है। इसकी कीमत है 70 रुपीज़ यानी कि 70 रुपीज़। दोस्तों, अब बात करते हैं कि इसकी डोज के बारे में। 6 साल से छोटे बच्चे आधा चम्मच इसे ले सकते हैं। 6 साल से ऊपर 10 साल तक एक चम्मच ले सकते हैं और 10 साल से ऊपर किसी भी एज के लिए इसकी जो डोज है वो है 2 चम्मच। दोस्तों, ये बहुत ही अच्छा कफ सिरप है मुल्तानी कंपनी द्वारा तैयार किया हुआ। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होगी। कृपया इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें। दोस्तों, अगर आपका कोई भी सवाल हो, आप जिस विषय पर भी वीडियो चाहते हो वो विषय कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें उस विषय पर वीडियो बनाने के लिए आप कह सकते हो। तो मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।